हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस, आज हमारे पास है गोवो का लेटेस्ट प्रोडक्ट गोवो गो सराउंड 752.1 ब्लूटूथ साउंड बार 120 वॉट्स का ये। और ये हमने भाई खुद मंगाया है, हमें किसी कंपनी ने भेजा। और ये बात मैं प्रूफ के साथ बोलता हूँ, बाकी लोग तो बोल देते। तो भाई देख लो, ये रहा प्रूफ। और आपको दिखाता हूँ मैंने कितने का खरीदा भाई। 4509 रुपये का ये साउंड बार हमने खुद खरीदा है। ये किसी कंपनी के द्वारा पेड नहीं है। ऐसे बोलने वाले बहुत हैं यूट्यूब पे। और तो गाइस, एक बार बॉक्स पे एक बार नजर मार लेते हैं। गोवो गोस अराउंड 750। तो भाई पैकेज कंटेंट है साउंड बार, सबवूफर, रिमोट कंट्रोल, लॉक केबल, पावर कोड, यूजर मैनुअल, वारंटी कार्ड। इन केस ऑफ कंप्लेंट कॉन्टेक्ट मैनेजर, डीपैक वेंचर्स। ओ भाई यार, क्या कॉमेडी करते हैं लोग। ये नंबर तो यार ये कभी उठाते ही नहीं। और ये इनका इस पे मेल पे कर दिया करो, मेल पे थोड़ा अच्छा रिस्पॉन्स है इनका। एमआरपी क्या लिखी है भाई बॉक्स पे? 15,999। अच्छा, तो भाई अनबॉक्सिंग करते हैं। तो गाइस, अपनी अनबॉक्सिंग कंप्लीट हो चुकी है। आपको एक बार बॉक्स कंटेंट दिखा देता हूँ। साउंड बार, सबवूफर, वॉल माउंट्स के लिए नट्स वगैरह, पावर कॉर्ड, यूजर मैनुअल, वारंटी कार्ड, ऑक्स केबल एंड रिमोट। तो क्या है भाई इसके पीछे? यूएसबी, ऑप्टिकल, एचडीएमआई, एआरसी, ऑक्स, सबवूफर आउटपुट के लिए, जिसमें अपनी केबल लगेगी सबवूफर की। भाई यार, गोवो के जो 900 मॉडल है जो इससे महंगा, उसमें से निकाल के यहाँ लगा दी। ये सही है भाई, ये कर लो पहले। और गाइज, ये जो इसका सबवूफर है 6.5 इंच का नहीं है, ये है 5.25। ठीक है, तो 4.5, ठीक है, इतना वो है इसका वूफर। छोटा वूफर है। और हाथ देख लो भाई, मेरे हाथ के हिसाब से देख लो कितना बड़ा वूफर है। ज़्यादा बड़ा नहीं है, कॉम्पैक्ट साइज़ है। और 4500 के हिसाब से मैं अभी साइज वाइज के लिए तो कंप्लेंटिंग कर रहा हूँ। तो गाइस, ये फर्स्ट वीडियो है यूट्यूब पे गोवो 750 की, वो भी रिटेल यूनिट। तो आपको एक बार रिमोट की फंक्शन दिखा देता हूँ। पावर ऑन, पावर ऑफ के लिए म्यूट, ट्रेबल प्लस, ट्रेबल माइनस, बेस प्लस, बेस माइनस, वॉल्यूम प्लस, वॉल्यूम माइनस, प्रीवियस ट्रैक, नेक्स्ट ट्रैक, प्ले पॉज। और ये है मोड चेंज करने के लिए। ये है ब्लूटूथ, यूएसबी, ऑक्स, ऑप्टिकल, एचडीएमआई, एआरसी में जाने के लिए इक्वलाइजर है, 3D मोड। और ये भाई नो आइडिया। तो सबसे पहले इसको अपने पावर ऑन करते हैं। एआरसी मोड पे क्यों है भाई? ये किस खुशी में? ब्लूटूथ, वाह क्या फंक्शन है। मोड के लिए अलग से की दे रखी है ब्लूटूथ, और इसमें जाने के लिए भी अलग से की दे रखी है। तो दोस्तों, मैंने अपने गोवो 750 को अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर लिया है। तो आप मेरे को कमेंट में बताना इसकी आवाज़ कैसी है, और मैं आपको बताऊंगा कि वैसे आवाज़ कैसी है जो मेरे को अभी पर्सनली फील हुआ।
करना नहीं सी, बाकी मेरी गिनती मेरी उंगली करते डेली, रैप करके पार्सल करूं ले आओ जब वो थैली। तो दोस्तों यार इसका साउंड टेस्ट तो हमने कर लिया, जो अभी फर्स्ट इम्प्रेशन था। तो फर्स्ट इम्प्रेशन के हिसाब से ही बताऊंगा मैं आपको। जो इसकी साउंड है ओके ओके साउंड है, ठीक है, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है या फिर काफ़ी बैड साउंड नहीं है। 4500 में लिया मैंने इसको और मेरे लिए तो यार ठीक है, 4500 के हिसाब से ओके रिपोर्ट है। और अभी कितने का चल रहा है इसका प्राइस? शायद 5500 या 6000 का चल रहा है। तो यार थोड़े और एक्स्ट्रा पैसे डालोगे तो बेटर डील मिल जाएगी। अगर 4500 तक का मिल रहा है तो ले सकते हैं, मैक्स टू मैक्स 5000 तक का इसको ले सकते हैं, उससे ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर सकता मैं इसको। और इसमें सामने 4 ड्राइवर मिलते हैं, यहाँ LED डिस्प्ले है, गोगो की ब्रांडिंग। और तो यार इसमें देखो कुछ है नहीं, वैसे तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई मेरे को सुनने में। फर्स्ट इम्प्रेशन है सिर्फ, अभी तो भाई प्रोडक्ट का पता लगता है 1-2 दिन बाद। और भाई देख लो, जैसे मैंने बताया था चुरचुर फुरफुर की आवाज़ आती है, वो इसमें नहीं आती क्योंकि इन्होंने जाली लगाई नहीं। कह रहे लो हम जाली लगाएंगे नहीं, तो इनको अपने प्रॉब्लम तो सारी पता है इनको, ये ना फिक्स करके खुश नहीं है। तो वूफर तो यार बहुत ही छोटा है, वैसे ठीक है, किसी को ना ज़्यादा धम धम भम भम चाहिए हो उसके लिए ठीक ठाक है। पता नहीं भाई गो वाले को डॉल्बी लॉन्च करने में क्या आ रहा है, पैसे नहीं है क्या नहीं है पता नहीं। तो यार मिलते हैं अब प्रॉपर इसका यूज़ करके, फिर एक प्रॉपर साउंड टेस्ट करेंगे अलग अलग गानों के साथ। उसमें हम, और तुम मेरे को इंस्टाग्राम या कमेंट बॉक्स में गाने लिख सकते हो, और जो कॉपीराइट फ्री हो तो वो गाने लिखना, पूरे पूरे गाने बजाएंगे भाई। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।